शीत दिने ठंडा कफ खास प्रायतः देखा जाए। अति सरल अति प्रभावशाली और बहुत पुराना घरोई उपचारटी होउची पिपली को भल भाबे ग्राइंडिंग करी ताहार चूर्ण प्रस्तुत करंतु। 1 चामच पिपली गुंड सह 1 चामच महू मिसाई करी चाटी करी दिन को 3 रु 4 थर व्यवहार करंतु। एही उपचार व्यवहार करिबा परे गरम पानी धीरे धीरे पियंतु। दिन रे 2 रु 3 थर खाली पेटरे याकु व्यवहार करि परिबे। जदि पुराना ठंडा कफ खास रहुची तेबे सेथिरु मध्य एही घरोई उपचारटी उपशम देबारे सहाय्य करे। जदि आपण बारंबार ठंडा कफ खास रे पीड़ित रहुचंती एवं सेथिरु उपशम पाई पारु नाहंती तेबे आयुर्वेदिक चिकित्सा पई स्क्रीन रे दिया जायथिबा नंबर रे जोगाजोग करंतु।